इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि लैपटॉप में साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को हमें सॉल्व कैसे कर सकते हो। तो गाइस आपको जो लैपटॉप को यूज करते हैं लेकिन हमारा लैपटॉप में साउंड है वही हमारा काम नहीं कर रहा है, यानी कि उसमें वर्क नहीं कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना है, तो आज के वीडियो में आपको कंप्लीट ट्यूटोरियल बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और चैनल पे नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो लैपटॉप में साउंड है वही हमारा वर्क नहीं कर रहा है, उसमें वॉइस भी नहीं आ रहा है लेकिन उसमें साउंड है वही हमारा वर्क नहीं कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हमें सॉल्व करना है। तो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद उसमें सेटिंग पे क्लिक कर देना है। तो चलो मैं स्टार्ट पे क्लिक करके सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद उसमें सिस्टम पे क्लिक करना है और सिस्टम पे क्लिक करने के बाद उसमें साउंड का ऑप्शन है, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो गाइस अभी देख लीजिए कि साउंड पे मैंने क्लिक कर दिया है लेकिन वहां पे जो साउंड का ऑप्शन है वही हमारा सही से शो नहीं हो रहा है। तो आपको साइट में कई सारा जो ऑप्शन है वही आपको दिखने को मिल जाएंगे। तो आपको साउंड कंट्रोल पैनल है तो उसमें आपको क्लिक कर देना है। तो चले मैं जो साइट में साउंड कंट्रोल पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद उसमें जो स्पीकर का ऑप्शन है वही हमें देखने को मिल जाएंगे, लेकिन आपको कई सारे लैपटॉप में जो शो नहीं होता है यानी कि डिसेबल होता है तो वही आपको एनेबल करना है। लेकिन आपका लैपटॉप में साउंड ड्राइव है वही आपको इंस्टॉल होना चाहिए, तो हमारा सही से इंस्टॉल है तो इसलिए आपको राइट साइड क्लिक करना है माउस से। तो चलो मैं माउस से राइट साइड क्लिक करता हूँ और राइट साइड क्लिक करने के बाद आपको उसमें चेक करना है और आपको शो पे क्लिक कर देना है। तो अभी देख लीजिए कि मैंने शो पे क्लिक कर दिया है तो उसमें स्पीकर का ऑप्शन है यानी कि साउंड का ऑप्शन है, तो उसमें आपको राइट साइड क्लिक करना है और राइट साइड क्लिक करने के बाद आपको एनेबल करना है। तो चलो मैं स्पीकर पे माउस से राइट साइड क्लिक करके एनेबल पे क्लिक कर देता हूँ और एनेबल पे क्लिक करने के बाद चले मैं ओके पे क्लिक करता हूँ। तो स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारा सही से साउंड का ऑप्शन है वही हमारा लैपटॉप में शो हो गया है। तो गाइस आपको इस तरह लैपटॉप में साउंड वर्क नहीं कर रहा है तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, लेकिन सबसे पहले आपको लैपटॉप में जो साउंड का ड्राइव है वही आपको अपडेट करना है। तो चलिए मैं क्लोज पे क्लिक कर देता हूँ और क्लोज पे क्लिक करने के बाद उसमें जो कंट्रोल पैनल है वही आपको ओपन करना है। तो चलो मैं लैपटॉप में कंट्रोल पैनल है वही मैं ओपन कर देता हूँ। तो गाइस आपको कंट्रोल पैनल को ओपन कर देना है और ओपन करने के बाद उसमें डिवाइस मैनेजर है उसमें आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो साउंड का ऑप्शन है तो उसमें आपको एरो पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद उसमें जो ड्राइव है स्पीकर का वही आपको अपडेट करना है। तो चलो मैं जो साउंड का ड्राइव है उसको अपडेट कर देता हूँ। तो गाइस आपको इस तरह अपडेट कर देना है और अपडेट करने के बाद आपका लैपटॉप में किसी भी म्यूजिक या वीडियो को प्ले करके चेक करना है कि हमारा सही से वॉइस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अभी देख लीजिए कि मैंने अपडेट पे क्लिक कर दिया है और अपडेट पे क्लिक करने के बाद चले मैं चेक करते हैं लैपटॉप में कि हमारा सही से साउंड है उसका वॉइस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो चलो मैं लैपटॉप में किसी भी वीडियो या सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो गाइस अभी देख लीजिए कि मैंने सही से इस तरह अपडेट पे कर दिया है और मैं क्लोज बटन पे क्लिक करके वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। तो चले हम वीडियो पे क्लिक करते हैं और टास्क बार पट्टे में साउंड पे हम क्लिक करते हैं तो हमारा सही से साउंड का वॉल्यूम है वही हमारा ज़्यादा कम हो रहा है लेकिन हमारा सही से वर्क कर रहा है। तो चल मैं किसी भी वीडियो को प्ले करता हूँ। तो अभी देख लीजिए कि मैंने लैपटॉप में वीडियो पे क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद हमारा सही से लैपटॉप में वॉइस पे आ रहा है लेकिन वॉइस को मैंने म्यूट करके रखा है। तो चलो मैं स्टार्ट पे क्लिक करके आपको चेक करने के लिए बता देता हूँ कि हमारा सही से लैपटॉप में वीडियो का वॉइस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो चलो मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूँ और सेटिंग पे क्लिक करने के बाद चलो मैं सिस्टम पे क्लिक करता हूँ। तो और सिस्टम पे क्लिक करने के बाद अभी देख लीजिए कि हमारा सही से साउंड पे मैंने क्लिक कर दिया है लेकिन उसमें वॉइस से वही मैं ज़्यादा कर देता हूँ तो हमारा सही से वीडियो का वॉइस से वही हमारा लैपटॉप में आ रहा है, लेकिन लैपटॉप में हमारा सही से जो ड्राइव है वही हमारा सही से साउंड है वही हमारा सही से वर्क कर रहा है। तो स्क्रीन पे देख लीजिए कि साउंड का जो प्रॉब्लम था
वही हमने सॉल्व कर दिया है। तो आपको इस तरह लैपटॉप यूज करते हैं लेकिन लैपटॉप में उसमें साउंड है यानी कि वर्क नहीं कर रहा है, उसमें काम नहीं कर रहा है, तो इस तरह आपको आसान तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस जो जितना प्रोसेस था वही मैंने आपको लाइव प्रूव करके कंप्लीट बता दिया है। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइबर जरूर कर लेना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।